हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप सभी का स्वागत है एक नए ब्लॉग के अंदर। तो करंटली आई एम एट पांडेस रेजिडेंस। सो एज यू गाइस कैन सी फ्रॉम द टाइटल, वी आर बिल्डिंग अ पीसी टुडे. So for that we are heading towards the market because first we need to buy it, then we are going to build it, right? Yeah, so right now we are waiting for our cab और देखते हैं फिर कैसा जाता है। पीसी बनाएंगे क्योंकि आप सबको पता ही है, आप लोग पांडे से मिल चुके हो पहले मेरे ब्लॉग के अंदर काफ़ी। तो ये गेम डेवलपर है, गेम वगैरह बनाता रहता है, तो इसको खुद का भी एक पीसी चाहिए। तो वही हम लेने जा रहे हैं। भाई ने अपने सारे स्टॉक्स बेच दिए पीसी के लिए। तो बस आपसे मिलता हूँ आगे। कंगाल हो गए। कंग कंगाल हो गए भाई, कंगाल। कोई नहीं, पैसा तो आता जाता रहता है। मिलता हूँ आपसे आगे। पीसी तू बना क्यों रहा नया? क्या कारण है बनाने का? इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट तो है लेकिन फिर भी प्रोडक्टिविटी यार। खाली बैठे हुए हैं, कुछ है नहीं काम करने का। समझ रहे हो, सीख जाएंगे। तुम लोग भी खाली बैठे हो, कुछ करो। ये दुनिया के लिए है असली रीज़न गेम खेलने। प्रोडक्टिव काम करो, प्रोडक्टिव। तुम भी बनाओ बैठे बैठे, साथ साथ मेरा ब्लॉग भी देखते रहो, ठीक है? पहुंच गए हैं, पता नहीं है कहाँ ऊपर लेके जा रहा है, कोने में। सारी मार्केटें ऐसी हैं। तो अभी हम और ऊपर जाए जा रहे हैं और पता नहीं कितना ऊपर जाना है। लेग्स लगाए हैं, मेरी लेग्स की ऐसी तैसी मत करवा। बस गाइस पहुंच गए हम। भी क्या इसने फाइनल कर लिया है कौन सा प्रोडक्ट डालना है, क्या क्या डालना है, क्या क्या स्पेसिफिकेशन है। मेरे तो सब सर के ऊपर से गई, लेकिन अभी वही उसी का इंतज़ार कर रहे हैं। बस एक बार वो पार्ट वार्ट डलना स्टार्ट होगा। 2 घंटे का टाइम बोला इन्होंने, तो 2 घंटे वैसे काफ़ी ज़्यादा है। देखते हैं क्या करें, तब तक खाना भी खा के आएंगे। ये रहा भाई सिस्टम, पांडे जी बनना तैयार हो गया। क्या खिलाएगा फिर मेरे को इसके बाद? जो खाना है खा लो यार, भूख लग रही है। सिस्टम रेडी हो रहा है, रेडी होने के बाद आपको दिखाते हैं, रुको। पांडे पता नहीं बाहर घूम रहा है, यहाँ से वहाँ घूमे जा रहा है। अभी इसके रूम पे जाके शायद अभी सेटअप नहीं करेंगे, टेबल वेबल भी लेके आना है। लेकिन हाँ, नेक्स्ट टाइम जब भी मैं जाऊँगा गेम जरूर खेलूँगा। ये देखो गाइस, ये कुछ ऐसा सा बनने वाला है। ये खोखा भी निकाल ले, इसको असेंबल करने का टाइम आ गया है। बोल, मैं क्या बोलूँ? जो बोल रहा था। मैंने कभी ऑफिस से दिमाग ख़राब करके आए, रात को बस चिल मोड ऑन करा, स्पॉटिफाई ऑन करा और लगा दिया गेम। मिक्स ना करना प्लीज। नहीं बहुत प्यारा गेम है। GTA ऑनलाइन, बाकी तेरा धंधा तो है ही उसके अंदर। बहुत बेकार गेम है यार GTA। लत लग जाती है ना। लकड़ी बोर हो जाता है एक लेवल पे। अब मेरा जो अकाउंट पहुंच गया है, कोई बोर नहीं होता। बोर हो गया हूँ। नहीं इसका बिजनेस तो सुनो, उसके अंदर है क्या? मैंने $5 मिलियन का उसमें खड़ा कर दिया एम्पायर ऑनलाइन में। दोनों अब कुछ करने को ही नहीं बचा, सारी गाड़ी ले ली, सारे धंधे ऑन कर दिए। अब बड़े काल लिए घूमते रहता हूँ उधर। और बिजनेस क्या क्या है वो तो पता, पैसे कमाए कैसे? एक नकली जाली नोटों का बिजनेस है, काउंटरफीट वाला मैक्स लेवल। एक और हाँ, नकली डॉक्यूमेंट्स वाला बिजनेस है। दो कस्टमर, मतलब जो जालीपना तुमने अपने खुद करता है वो गेम में भी डाल दिया है। जो रियल लाइफ में नहीं होता वो रिफोकस में कोई ना कोई कैश तो आएगा ही आएगा। रिफोकस में और नए में यही फर्क है। Guys, we are finally going down to have some food, क्योंकि अभी मोस्टली सारा काम हो गया है, सिर्फ असेंबलिंग बचा है जो कि चल रहा है। तो हमने सोचा खाना खा के आ जाते हैं, क्योंकि अगर बाद में जाएंगे तो लेट हो जाएंगे। तो बस अभी कहाँ सबवे जाना है? उस तरफ 17 की मार्केट है और उस तरफ सबवे है। कहाँ जाना बता दे। कहाँ जाए? सबवे चलते हैं। 22 की मार्केट में कुछ खाना है बढ़िया मिल जाता है, राजमा चावल वगैरह कुछ। चल ठीक है, देखते हैं। तो मैं देखते हैं अभी हम क्या खाएंगे, कुछ डिसाइड नहीं किया है, तो अभी दिखाते हैं आपको। अभी चलो भाई चलो। सेक्टर 22 में घूम रहे हैं अब। अभी मैं चंडीगढ़ रह रहा हूँ इतने सालों से, लेकिन मैं चंडीगढ़ घूमता ही नहीं हूँ।
तो मुझे यार मेरे को पता नहीं, मन ही नहीं करता घूमने का। सेक्टर 22 ही ले लो, मैं मतलब लगा लो साल में 1-2 बार ही आता हूँ मैं इधर। आज पांडे के साथ आया था, पीसी बिल्ड करना था, तो लगभग हो ही गया है। अब पता नहीं क्या ही खाएंगे, इसका कुछ देसी खाने का मन कर रहा है। पहले हम सबवे जा रहे थे, तो अब सबवे नहीं जा रहे हैं, तो हम कुछ देसी खाएंगे। देखते हैं क्या खाते हैं। फूड ब्लॉगर पांडे जी, आप भी बन जाओ 2 मिनट। कैसा लग रहा है आपको? बता भाई, टेस्ट तो बता। अभी हम खा रहे थे चावल, और क्या हुआ, एकदम से ऊपर से कबूतर ने कर दी बीट। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। आधा खाना वेस्ट हो गया। शुक्र है बच गए हैं पांडे जी। मस्त हो रहा है यार, लेकिन आधा छूट गया खाना हमारा। बच गए, साढ़े कपड़ों पे नहीं गिरा। उसने भी बिल्कुल देख इम्पोर्टेंट था। बिल्कुल देख के हमारी प्लेट में पिचकारी मारी। लो सालो खा लो। अभी देखते हैं कुछ और ढूंढते हैं खाने के लिए, वहाँ से तो मन ही भर गया हमारा। ये पांडे जी देखो, प्लेट देखो इसकी, पेट देखो भैया, हाफ लगाना है यार, बहुत ज़्यादा। देखो भाई, खाना देखो, पांडे जी को देखो। ट्राई तो करते हैं। और अभी गन्ने का जूस, ज़्यादा भर गया, कुछ ज़्यादा ही खा लिया। अब कुछ खाने की हिम्मत नहीं है। अभी हम जा रहे हैं वापस स्ट्रेट बैक टू द शॉप, सामान उठाएंगे और घर की तरफ निकल जाएंगे। तो बस, और कुछ खाने का मन तो है नहीं, तो बस चलते ही हैं। केबल आ गई, डब्बा पैक हो गया। डब्बा पैक नहीं हुआ, अभी वो बाहर ही है डब्बा। पैसा ही पैसा गाइस, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा। फाइनली गाइज वी आर ऑल सेट, पीसी हमारा रेडी है। और ये हमारा हीरो, और मुझे देखो फ्री में मेरी केबल मिल गई जो मुझे चाहिए थी। ठीक है, नोटों की गड्डी देखी थी आपने, पूरी की पूरी चली गई। लेकिन पैसा इतना है, संभाला ही नहीं जा रहा था, तो हमने सोचा इनको दे देते हैं। कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। पांडे कितने पैसे देने भाई? 58,000। 58,000। एक तरीके से मैंने ही खरीदा अभी पीसी। ये ले जा सकता है मुझे पेल के। लेकिन नहीं, सुबह की अभी घर जा रहा हूँ, मम्मी का फ़ोन आ चुका है 2-3 बार, ऐसे मैं पिटने वाला हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, अभी घर पे जाऊँगा, पहले ये पीसी रखवा देता हूँ इसका ना, फिर देखते क्या करते हैं।